गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। आज हम लोग साउंड ऑफ वॉवल आई पढ़ेंगे। ये हम लोगों ने 3 पढ़ लिए थे, आई पी इक, आई सी आइस और आई जी इक। आज हम लोग पढ़ेंगे आई टी इक, आई एन इन और आई सी के इक। ठीक है, पहले हम लिखेंगे आई टी इट। उसमें क्या हो जाएगा, के लिख देंगे, इसके आगे तो हो जाएगा किट, एस आई टी सिट, बी आई टी बिट, एच आई टी हिट, एफ आई टी फिट। आई टी इट की आवाज आएगी। फिर है इन, इन तो टी आई एन, टिन। फिर है पी आई एन, पिन। फिर है बी आई एन, बिन। नेक्स्ट है एफ आई एन, फिन। और उसके बाद है डब्ल्यू आई एन, विन। इसमें आई एन इन की आवाज आ रही है। ठीक है, और तीसरा हमारा है आई सी के, इक, इक। तो पहला है टी आई सी के टिक, के आई सी के किक, पी आई सी के पिक और एल आई सी के लिक। इसको एक बार फिर से करेंगे हम लोग। आई टी इट, आई एन इन और आई सी के इक। तो आई टी वाले कौन से वर्ड्स हैं? के आई टी किट, एस आई टी सिट, बी आई टी बिट, एच आई टी हिट, एफ आई टी फिट। नेक्स्ट है इन, टी आई एन टिन, पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, एफ आई एन फिन, डब्ल्यू आई एन विन। फिर आई सी के इक, टी आई सी के टिक, के आई सी के किक, पी आई सी के पिक, एल आई सी के लिक। इसको आपको कॉपी में लिखना है।